अपन काम करो। देखिए गरीब आदमी, ये देखिए कोयला को चुन लेते हैं, कोयला का चुन के, और ये देखिए बड़ा बड़ा गाड़ी में ये लादते हैं। ये लोग बेचारा गरीब आदमी है। ये देखिए कोयला को ये चुन रहे हैं, कोयला को चुन लेते। ये डिपू है, बहुत बड़ा डिपू है ये। कोयला को चुन के, और मैं दिखाता हूँ कौन सा गाड़ी में लगा। ये देखिए यही गाड़ी में लगाता है। मेरा चाचा लोग है। इसको जुड़िया बोला जाता है।